क्या आपको पता है हमारी धरती पर जो जानवर सबसे ज्यादा समय तक जी सकता है वो है मगरमच्छ। बायोलॉजिकल रूप से देखा जाए तो मगरमच्छ की प्रजाति लगभग अमर होती है। ये एक ठंडे खून का जानवर है और इसकी उम्र भर का साइज भी लगातार बढ़ता रहता है। मगरमच्छ का साइज बढ़ने के साथ साथ उनकी चाल ढाल में भी बदलाव आता है। एक समय के बाद उनका साइज इतना बड़ा हो जाता है कि ये सामान्य रूप से चल फिर भी नहीं पाते। इससे उनके शिकार करने की क्षमता भी कम हो जाती है और अंततः वे जीवित नहीं रह पाते। मगरमच्छों की संख्या नियंत्रित रखने में इंसानों का भी बड़ा हाथ है। मगरमच्छ की खाल, मांस और दांतों की तस्करी के कारण इनकी संख्या घटती जा रही है।